डाल डाल डाल, ज़्यादा ज़्यादा नहीं, डाल के लगा कि खुलना नहीं चाहिए। अप्लाई थ्रेड लॉक। थ्रेड लॉक डालने से क्या होगा गाइस कि बोल्ट जो है ये खुलेगा नहीं। इसे एक्सल का बोल्ट है और ये खुल जाएगा। ठीक है, डालिए इसको। तो ये सब पर जो है पूरा ध्यान रखना। प्रॉपर दिस इज ए केयरफुल टाइट एंड प्रॉपर वॉचिंग, वॉच एवरीथिंग। You don't rush and take easily job and work properly, because this is a difficult job, hard job. Maybe you make one mistake and it will be broken, not work. That's why you take a decision proper and slowly। इसको आराम से लगाइए, आराम से चेक करके पूरा सेटिस्फेक्शन होने के बाद ही लगाया कीजिए, हड़बड़ी नहीं कीजिए। ठीक है, क्योंकि इसे जो है हार्ड जॉब है।